हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। तो गाइस कैसे हो आप सब लोग? आई होप कि सब लोग बहुत बढ़िया होंगे गाइस। और आज का व्लॉग का शुरुआत होता है गाइस जेसीपी के अंदर से भाई। और मैं हूं अभी जेसीपी के अंदर में ड्राइविंग सीट पर ही बैठा हूं भाई। और मैं आज दूसरा दिन हो गया भाई जेसीपी चलाने के लिए आया हूँ। झूठ बोल रहा है। कल के व्लॉग में आपने देखा था होगा गाइस कि भाई मैं जेसीपी चला रहा था और थोड़ा सा सीख रहा था। आज थोड़ा सा हल्का थोड़ा सा नॉलेज और ज्यादा हो गया है। अच्छा, हमको सिखा रिया है। आज और चलाने के लिए आया हूँ। ये देख सकते हो भाई, अभी मैंने जेसीपी को एकदम बाहर निकाल लिया है। पीछे का देखो, ओ सूंड हिंदी में बोलते ना भाई, उसको ऊपर कर लिया मैंने। और सामने का भी मैं स्टार्ट करता हूँ गाइस और आप लोगों को दिखाता हूँ भाई। और मैं यहाँ पे एकदम खुला मैदान है तो मैं यहाँ पर घुमाऊंगा। और ये थोड़ा बहुत मैंने मिट्टी फैलाया था उसको और फैलाऊंगा भाई। हाँ तो गाइस ये चेक करो भाई, अभी मैं स्टार्ट कर लेता हूँ भाई जेसीपी को। तो गाइस अभी देख सकते हो भाई, ये चालू हो गया है हमारा जेसीपी। ये देखो, अब जाने देता भाई मैं सामने की ओर। अभी मैं जेसीपी चला रहा हूँ गाइस, एकदम खुला मैदान है यहाँ पर। और इसका ब्रेक भी ना पता नहीं क्यों लगता नहीं यार। ये चेक करो गाइस। हाँ तो गाइस अभी ये चेक करो भाई। अभी पीछे का थोड़ा सा रेस बढ़ा लेते भाई। वो रेस कम में बहुत इधर उधर होता है भाई। शिट यार, ओ भाई लगता है भाई डीजल खत्म हो गया यार। ब्लॉग को यहीं एंड करना पड़ेगा यार गाइस। ओ शिट यार, स्टार्ट ही नहीं ले रहा भाई। डीजल कम था होगा यार, इसलिए बंद हो गया भाई। अभी डीजल लेके आया भाई और अभी डीजल डाल रहे हैं भाई। डीजल खत्म हो गया था इसलिए बंद हो गया गाइस। ये चेक करो भाई, बाल्टी ऊपर रखा और पाइप से अभी डालूंगा यहाँ पे। तो भाई अभी डीजल डाल लिया, अभी पता नहीं स्टार्ट होगा कि नहीं भाई। ना कुछ आइडिया नहीं है मेरे को जेसीपी के बारे में भाई। भाई स्टार्ट ही नहीं हो रहा भाई। डीजल डाल दिया, अभी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो गाइस अभी चालू नहीं हो रहा भाई। डीजल डाला हूँ भाई मैंने, लेकिन चालू होने का नाम ही नहीं ले रहा भाई। क्या हो गया भाई सिट यार। अभी अंदर कैसे लेके जाएंगे भाई, देखना पड़ेगा भाई स्टार्ट कर करके कि आखिर हुआ क्या भाई। ये चेक करो भाई, मैंने इसको भी नीचे उतार दिया था यार। समझ में नहीं आ रहा भाई, जेसीपी का इतना नॉलेज नहीं यार मेरे को भाई। वो सिट यार, पंप वंप का नहीं दिया क्या यार? कुछ समझ में नहीं आ रहा भाई। पंप तो दिया ही नहीं यार इसमें, पंप मारने के लिए। ओ भाई एक्सीलेटर। A few moments later. तो भाई सभी सुधारते पूरे 1 घंटा परेशान हुआ भाई। सभी जगह से डीजल निकाल के देख लिया भाई। अभी थोड़ा सा चालू हुआ था भाई बड़ी मुश्किल से। अब लेके जाना पड़ेगा। अभी थोड़ा सा हो गया था, मैंने पूरा डीजल एयर निकाल दिया था। तो भाई ब्लॉग को यहीं पे एंड करते। वीडियो पसंद आए भाई तो वीडियो को लाइक कर देना और इस चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना गाइस।